ओके इस वीडियो के अंदर गाइस आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस आप लोग Vivo T3X 5G फोन में गाइस आप लोग वॉल्यूम को किस तरह से इंक्रीज कर सकते हो, मतलब गाइस आप लोग वॉल्यूम को किस तरह से बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों अगर आपका फोन में नॉर्मल वॉल्यूम से गाइस तो गाइस अगर आपको कम लगता है ना तो गाइस आप लोग सेटिंग की मदद से थोड़ा बहुत वॉल्यूम इंक्रीज कर सकते हो, मतलब आप लोग थोड़ा बहुत वॉल्यूम से गाइस वो गाइस आप लोग बढ़ा सकते हो सेटिंग की मदद से। तो दोस्तों आप लोग किस तरह से वॉल्यूम को बढ़ा सकते हो वही गाइस इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों अगर आप लोग इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो गाइस जल्द से लाइक करो, इस चैनल को गाइस अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस जल्द से सब्सक्राइब करो। और गाइस अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किया तो गाइस जल्द से फॉलो करो, इंस्टाग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों ज्यादा बकवास ना करके चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू किया जाए। तो गाइस अभी आपको इस फोन में वॉल्यूम इंक्रीज करने के लिए क्या करना होगा, इस फोन का जो सेटिंग एप्लीकेशन है गाइस सबसे पहले गाइस आपको सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर यहाँ पे चला होना होगा। और गाइस सेटिंग एप्लीकेशन ले आने का और भी एक ट्रिक यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा गाइस। अगर आप लोग ऊपर से कुछ इस प्रकार से स्वाइप करोगे ना तो दोस्तों यहाँ पे भी गाइस देखो सेटिंग का एक लोगो यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है, जैसा कि गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। तो दोस्तों आपको सिंपल सा सेटिंग वाला लोगो यहाँ पे कर देना है क्लिक। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा गाइस शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी नाम करके, जैसा कि गाइस आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी नाम करके। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। यहाँ पे गाइस आप लोग जैसे क्लिक कर दोगे तो दोस्तों कुछ इस प्रकार का यहाँ पे इंटरफेस आपको यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है गाइस। यहाँ पे आप लोग जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको फिर से एक्सेसिबिलिटी नाम करके एक ऑप्शन यहाँ पे नीचे यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा, जैसा गाइस यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो एक्सेसिबिलिटी नाम करके एक ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपल सा गाइस यहाँ पे आपको कर देना है क्लिक। जैसे गाइस यहाँ पे क्लिक करोगे ना तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार का यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, जैसे गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा गाइस ऑडियो एडजस्टमेंट नाम करके, जैसा ही गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो ऑडियो एडजस्टमेंट नाम करके एक ऑप्शन यहाँ पे है, जैसा ही गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है गाइस सिंपल से यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस आपका जो ये वाला ऑप्शन है ना मोनो ऑडियो नाम करके, जैसे ही गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो मोनो ऑडियो नाम करके एक ऑप्शन यहाँ पे रहेगा गाइस। ये वाला जो ऑप्शन है गाइस यहाँ पे आपको बंद रहेगा गाइस। यहाँ पे आपको क्या करना है, ये वाला जो ऑप्शन है गाइस यहाँ पे इनेबल कर देना है गाइस। आप लोग जैसे इनेबल कर दोगे तो दोस्तों आपका जो ऑडियो है वो गाइस यहाँ पे थोड़ा इंक्रीज हो गया, जैसा ही गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। तो दोस्तों ये आपको क्या करना है गाइस, आपको सबसे पहले गाइस आपको एक सॉन्ग प्ले करना है। सॉन्ग प्ले करने के बाद ये वाला जो ऑप्शन है गाइस इनेबल करो, तभी आपको पता चलेगा कि आपका जो वॉल्यूम है एक्चुअली गाइस इंक्रीज हुआ है कि नहीं। और गाइस ये जो सेटिंग है गाइस अगर आपको बाय चांस नहीं मिल रहा है ना तो दोस्तों मैं आपको और भी एक ट्रिक यहाँ पे बताना चाहूंगा गाइस। आपको क्या करना है, डायरेक्टली यहाँ पे जाना है सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको सर्च बार का एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है गाइस, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको सर्च करना है MONO गाइस। यहाँ पे आप लोग जैसे ही मोनो करके कुछ इस प्रकार यहाँ पे सर्च करोगे ना तो दोस्तों यहाँ पे देखो मोनो ऑडियो नाम करके एक ऑप्शन है गाइस। यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक कर दोगे तो दोस्तों वही सेटिंग यहाँ पे आ चुके हैं, जैसा ही गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। तो दोस्तों ये वाला जो ऑप्शन है सबसे पहले इनेबल करो, उसके बाद ही गाइस आपका जो वॉल्यूम है वो गाइस थोड़ा बहुत यहाँ पे बढ़ जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोग कर सकते हो। दोस्तों इस तरह से आप लोग भी गाइस Vivo T3X 5G फोन में आप लोग भी गाइस वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हुआ। अगर हेल्पफुल हुआ तो इस वीडियो को गाइस अभी लाइक करो और गाइस इस चैनल को गाइस अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस जल्दी से सब्सक्राइब करो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।